वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। हिंदी थी, हिंदी थोड़ी डिफिकल्ट होती है ना। और मुझे खांसी हो रही है, मुझे छुट्टी हो रही। और मम्मी अभी बना रही है क्या था, ऑयल। हाँ ऑयल बनाना। और मम्मा ऑयल बना रही है। फूट गया मम्मा, देखो गार्लिक काट रही है मम्मा, देखो। सो गाइस ये लौंग खा लो, गाल में लौंग खा लो। रख दो। है मम्मी? हाँ वो क्या अजवाइन का? हाँ इसमें ये देख शीशी आप पीछे होगी, ये अजवाइन शीशी देख इसका बुधवार तक की पड़ेगी। बच्ची लगी कह रहे कि वीरवार का भैया दूजा तो गाइस मैं कर रही है। बट देखो अब चीजें भी आ गई। और देखो अजवाइन, मेथी दाना, लौंग और काली मिर्च। मैंने लौंग खा ली गाइस, देखो मैंने लौंग खा ली थी। देखो मैंने लौंग खा ली थी। ये लो पकड़ो आप ही कर लो। ये हमारा सारा सामान है। ऑयल और ये गैस चली गई, वो दिखाओ। ये गैस है चली गई जो रेंजर छोटी बच्चों के लिए मैंने इसी बेसिक ला रही है। अब मस्टर्ड ऑयल डाला है, देखो दिखाओ। अब डालेगी सब चीजें। सारा सामान डाल दिया, अब अच्छे से पका रहे हैं। इसलिए मैंने मम्मी कर ली क्योंकि रेंजर छोटा बच्चों के लिए गैस। ऑयल को 15 मिनट में रखें। 15 मिनट सिम गैस पर ऑयल लगेगी, ऑयल को पकने। अब 15 मिनट हो गए। अब गैस बंद करके निकालेंगे और फिर आपको बताएंगे। सब चीज़ें ऐसे ब्लैक हो जानी चाहिए। अराउंड 15 मिनट तक इसको पकाना है। ऑयल को हमने निकाल दिया था, रेडी हो गया था और बोतल में डाल दिया था और मेरे लेग्स में लगाया और चेस्ट में लगाया। ये बहुत अच्छा होता है आप सबके लिए। मैं आपको दिखाता हूँ, बोतल में लगा हुआ है। अभी मैं व्लॉग को ख़त्म नहीं कर रहा, अब एक चीज़ बोलनी है मुझे। अभी विंटर्स आ रही है और ये बहुत अच्छे विंटर के लिए खांसी नहीं होती, कोल्ड एंड कफ, उसमें बहुत हेल्प करता है। ये फीट के नीचे इससे फर्क पड़ता है कोल्ड एंड कफ में। थैंक यू, बाय बाय, टाटा, गुड बाय। बोतल में लगाया है, मेरे चेस्ट में लगाया है और लेग में लगाया है, इससे फर्क